हेलो फ्रेंड, मैं हूं मानिक मंडल। मैं लैपटॉप, डेस्कटॉप एंड फोन एंड एलईडी टीवी का टेक्नीशियन हूं। मैं हार्डवेयर एंड सॉफ्टवेयर का काम करता हूं। तो फ्रेंड, आज मेरे पास एक एचपी का लैपटॉप आया है। इसमें जो प्रॉब्लम है, डीसी जैक लगाने के बाद वो जो डीसी जैक में जो लाइट जलता है वो लाइट नहीं जलता है। और एक चीज है, कभी कभी क्या होता है, डीसी जैक कनेक्टर के साथ जिस टाइम पे कोई एडेप्टर का पिन लगाता हूँ, लगाने के बाद कभी कभी शॉर्ट हो जाता था। आज वही चीज आप लोगों को दिखाऊंगा और उसको कैसे सोल्यूशन करता है वो भी दिखाऊंगा। चलिए आप लोगों को पहली वो चीज दिखाते हो क्या फॉल्ट। तो फ्रेंड, ये जो लैपटॉप है ये एचपी कंपनी का है और मॉडल नंबर, बोर्ड का मॉडल नंबर ये देखिए ZPL40 बाई ZPL50 बाई ZPL70 और LAB181P रिव्यू 1.0। ये है बोर्ड का मॉडल नंबर है। इसको देख के हम पहले स्कीमेटिक डायग्राम निकालूंगा, उसको बाद में इसको जो ये है आपको डीसी जैक का पिन है, इसमें जो एडेप्टर का सप्लाई आता है वो कितना आया और नहीं आता है। और एक चीज बहुत इम्पोर्टेंट चीज है, हम ये देखिए एक ये जो पिन है, इसको ये है इस साइड में ग्राउंड है, अंदर में 19 वोल्ट है। और जो मिडिल में एक पिन है, उसको 12 वोल्ट से समथिंग आता है उसमें अंदर में, और 19 वोल्ट वो उसको बाद ही ये डीसी जैक में लाइट जलेगा। देखिए पहले इसको प्रॉब्लम जो है वो दिखाता हूँ ऑन करके। तो फ्रेंड देखिए, हम डीसी जैक कनेक्ट कर दिया वो डीसी मैचिंग के साथ। अभी डीसी मैचिंग ऑन करता हूँ। देखिए डीसी मैचिंग ऑन करने के बाद देखिए थोड़े टाइम बाद में शॉर्ट हो जाता है। देखिए थोड़े टाइम बाद में वो 47 तक जाता है, फिर शॉर्ट हो जाता है। देखिए ये। तो फ्रेंड देखिए, जो ये लैपटॉप का मदरबोर्ड का जो मॉडल है, मॉडल नंबर देख के हम स्कीमेटिक डायग्राम डाउनलोड कर रहे हैं हमारा साइट से। ये देखिए इसको डायग्राम है। हम ये देखिए डीसी जैक का जो नंबर है पहचान के लिए दिया था। देखिए PJP1, देखिए PJP1। तो हम वो PJP1 इधर लिखूंगा। देखिए इसमें PJP1, इसको बाद इसको सर्च करूंगा कहाँ है। देखिए ये है। तो हम थोड़ा जूम करके दिखाता हूँ, थोड़ा कम जूम है। ये देखिए डीसी जैक का जो 8 पिन वाला है, ये देखिए 1 से, और ACG LED का जो है, और MOSFET से ये सप्लाई आता है, और ADP सिग्नल कहाँ से आता है, हर चीज़ें हैं। और इसको अब पहले इसको सप्लाई पूरा चेक करना है, जो सप्लाई है बनता है नहीं बनता है, उसको बाद में देखिए। और है एक चीज़ है, ये है PQ1B, एक MOSFET है, ठीक है। ये MOSFEट देखिए PQ1B PQ1A, मतलब एक ही MOSFET है, 6 पिन वाला है, ये वाला MOSFET है, ठीक है। तो हम इसको जो अनेबल सप्लाई, पावर सप्लाई, सब कुछ चेक करना है। चेक करने के बाद देखिए और भी एक है, ये बैटरी जिस टाइम पे लगाने के बाद ये सप्लाई आता है, आने के बाद ये ये जो ग्राउंड ऑन हो जाता है, उसके बाद ये सप्लाई आपको एलईडी के जलने के लिए सप्लाई देता है। सप्लाई आने के बाद ही वो लाइट जलता है। तो हम ये जो है MOSFET है और ये वाला है, तो इसको पहले चेक करना है मुझे, जो सप्लाई ठीक से देता है ना नहीं देता है। और अनेबल आता है, ये अनेबल जो आता है हम इसको लिख के सर्च दे सकते हैं। उसके बाद में देखिए हम इसको, ये देखिए हम इसको कॉपी करके, उसको बाद में
इधर हटा के इसमें इधर पेस्ट कर दिया। पेस्ट करने के बाद सर्च, ये जो सप्लाई जहाँ से आता है वो जगह में देखिए कहाँ से आता है ये सप्लाई। देखिए ये है, हम थोड़ा जूम करके दिखाता हूँ। ये देखिए ये जो आईसी है ये IOIC है, ठीक है। IOIC ऑन 13 जो पिन है वहाँ से ये सप्लाई आता है अनेबल के लिए। ये आने के बाद ही आपको वो LED सप्लाई चलता है। ये सप्लाई नहीं आएगा तो सप्लाई कभी, उसके बाद ये जो सप्लाई आए से जाने के बाद एक रजिस्टर भी यूज होता है। देखिए R51101 ये जो रजिस्टर है, ये रजिस्टर इसको बाद ही ये सप्लाई, देखिए 3 वोल्ट समथिंग, जितना भी बोर्ड में अनेबल सप्लाई आता है वो 3.3 वोल्टेज ही होता है। देखिए इधर से जाके उसको बाद में इधर ही आ गए। देखिए हाँ ये है सप्लाई, हम थोड़ा जूम लेस करके देखा तो ये है आया। तो फ्रेंड हम बोर्ड में आप लोगों को चेक करके दिखाता हूँ ये जो मोस्पेड है कहाँ है। तो फ्रेंड देखिए जो ये मोस्पेड का जो नंबर है PQ-on-A है, PQ-on-B है, ये दोनों मिलके एक ही मोस्पेड है, 6 पिन वाला है, ठीक है। देखिए 1 2 3 4 5 6, ये है 6 पिन वाला। और एक चीज है देखिए इधर भी है, इधर है PQ6 वाला मोस्पेड है, ये वाला जो मोस्पेड है PQ6 वाला। देखिए हम बोर्ड का अंदर एक ही जगह में दोनों ये मोस्पेड है। ये देखिए PQ6A है और PQ-on-A है, ये 6 पिन वाला। ये PQ-on-A और B दोनों उसको इंडिकेट करके ड्राइंग करके दिखाया था। तो कौन सा पिन में अनेबल सप्लाई आएगा और अनेबल आने के बाद कौन सा पिन में इनपुट सप्लाई आएगा, अनेबल आने का फिर आउटपुट कौन सा पिन में आता है, वो भी अभी आप लोगों को दिखाता हूँ बोर्ड ऑन करके। और एक चीज है, पहले इसको चेक करना है जो ये जो मोस्पेट है इसको ठीक है ना नहीं है। पहले इसको डायोड रेंज में हम चेक करते हुए ठीक है ना नहीं है। तो फ्रेंड देखिए हम डीसी जैक लगाए, उसके बाद डीसी सप्लाई देता हूँ। देखिए वो देखिए शॉर्ट दिखाता है, ये लाइट जलता है फिर बंद होता है, लाइट जलता है बंद होता है, लाइट जलता है बंद होता है। तो इसको सप्लाई आता है ना नहीं आता है, ये देखिए कभी आता है कभी चला जाता है, कभी आता है कभी चला जाता है। तो फ्रेंड हम पहले इसको निकाल के एक बार चेक करके देखूंगे दोनों क्या है। तो फ्रेंड हम एक बार फर्स्ट टाइम पे जो डीसी जैक है ये जो है ये पुराना था, इसको हम निकल के हम ये न्यू लिया था। ये लगाने के बाद हम चेक करा था लेकिन फिर भी प्रॉब्लम सेम ही था। हम ये दोनों चेंज करने के बाद अभी चेक नहीं, ये दोनों जो मोस्फेट है इसको चेंज करने के बाद चेक नहीं किया, लेकिन अभी डीसी जैक लगा के चेक करता हूँ। देखिए हम डीसी जैक लगाता हूँ। देखिए उस टाइम पे क्या हुआ था, फोन ऑन हुआ था, मैं एक बार ये देखिए उस टाइम पे क्या था, लगाने के बाद शॉर्ट होता था, लेकिन अभी देखिए फोन ये है बोर्ड ऑन हो गया। हम एक बार देखिए ये जो सीमोस बैटरी है, बैटरी निकलने के बाद फिर लगाने के बाद फर्स्ट टाइम में बोर्ड ऑटोमेटिक ऑन हो जाता है, लेकिन अभी देखिए अभी ऑन नहीं हुआ बोर्ड। तो देखिए लाइट नहीं जलता है, ये देखिए डिस्चैग में ये जो लाइट जलता है बैटरी लगने के बाद ही जो ये देखिए हम इसको सप्लाई एक बार आप लोगों को दिखाता हूँ। एक मल्टीमीटर एक प्रो ग्राउंड के साथ और एक इसमें रखता हूँ, देखता हूँ। देखिए ये 5 वोल्टेज आउट इनपुट में आता है देखिए, लेकिन ये एक पिन पे अनेबल आएगा और एक पिन में सप्लाई आएगा, लेकिन कोई अनेबल नहीं आता है।
तो हम एक बार ये देखिए प्रोक लगा के रखता हूँ इसमें। तो एक बार हम तो एक बार देखिए हम डीसी जैक को बंद करता हूँ, ठीक है, और फिर ऑन कर लेता हूँ। देखिए ये देखिए सप्लाई आता है फिर बंद हो जाता है। ये देखिए एक बार और एक बार देखा तो लाइट भी जलता है। एक बार बंद करके ऑन करने के बाद लाइट भी, देखिए लाइट भी ब्लिंकिंग करता है। ये देखिए लाइट ब्लिंक आया फिर चला जाता है। मतलब अभी जो है कंडीशन है मॉस्फेट का ये 100% सही है, इसलिए बंद हो रही है। हमारा जो ये है आपको बैटरी का कनेक्टर है, बैटरी के लगाने के बाद ही इसको ये सेंस करेगा आईओआईसी के जो जहां से ये सप्लाई आता है अनेबल, वो बैटरी लगने के बाद ही सेंस करेगा। बैटरी बिना लगने के बाद ये सेंस नहीं करेगा। तो वो चीज अभी आप लोगों को दिखाता हूँ। देखिए हम डीसी का पावर सप्लाई दिया था, अभी कोई शॉर्ट नहीं बता है, बोर्ड ऑन नहीं करा। देखिए हम बैटरी कनेक्टर लगाया था जो ऑटोमेटिक, वो देखिए अभी लाइट जल रही है। जो प्रॉब्लम आया था ये जो दोनों मॉस्फेट है, ये पी चैनल का मॉस्फेट है, दोनों है। तो हम दूसरा बोर्ड से उठा के पी चैनल वाला ही मॉस्फेट लगाया था। ये 19 वोल्ट सेक्शन वाला ही मॉस्फेट है। तो देखिए हम लगाने के बाद फिर ये देखिए लाइट जल रही है। और ये देखिए बोर्ड ऑन होगा, इसलिए बोर्ड ऑफ करता हूँ। देखिए बोर्ड ऑफ हो गया। फिर ये देखिए हम बैटरी अभी चार्ज होने लगा। जैसे कोई शॉर्ट नहीं आता। हाँ आराम से अभी चल रहे हैं। और एक बार डिस्प्ले भी आप लोगों को दिखाता हूँ पूरा असेंबली करके। तो फ्रेंड देखिए जो प्रॉब्लम था डीसी जैक लगाने के बाद वो ऑटो शॉर्ट होता था, फिर शॉर्ट छोड़ जाता था, शॉर्ट होता था, और लाइट भी माने कांस्टेंट नहीं रहता था और ऑल टाइम ब्लिंक करता था। लेकिन अभी देखिए हम डीसी जैक लगाने के बाद जो बैटरी भी कनेक्ट होने के बाद देखिए कोई ब्लिंक नहीं करता है, स्मूथ से लाइट जलता है। और हम बोर्ड भी ऑन करके दिखाता हूँ। देखिए ये है बोर्ड ऑन हो गया। इसको हार्ड डिस्क नहीं है इसलिए ऐसे आया। तो जो प्रॉब्लम था वो सोल्यूशन हो गया। तो फ्रेंड मेरे वीडियो अच्छा लगेगा तो लाइक कमेंट एंड सब्सक्राइब करते मत भूलिए। और एक चीज़ है, कोई भी लैपटॉप डेस्कटॉप एंड फोन आप रिपेयरिंग करना चाहता है आप मुझे कांटेक्ट कर सकता है। मेरा कांटेक्ट नंबर डिस्क्रिप्शन में है। और कोई भी प्रॉब्लम आएगा इसलिए आप फोन कर सकते हैं मेरा कांटेक्ट नंबर में। और कोई फाइल कोई स्कीमेटिक डायग्राम भी चाहिए आप मुझे कांटेक्ट कर सकता है। तो फ्रेंड जय हिंद।